आसंतु नजर पकाइबा आज दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथमे रहिछि हेडलाइंस। 5 जिला को प्रबल वर्षा सतर्कता। 27 रे स्वतंत्र ओटीईटी। 17 रु मिलिबो एडमिट कार्ड। अमेरिका रे हेलिकॉप्टर क्रैश। समस्त यात्री मृत। पुलिस माओवादी मध्य गुली विनिमय। जणे निहत। विषाक्त साप कामुड़ारे चलीगला महिला सरपंच जीवन। रातिरे शोइथिबा बेले कामुड़िला साप। यूक्रेन उपरे रूसर बड़ आक्रमण। 800 रु अधिक ड्रोन माड़। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं एहार पार्श्ववर्ती पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर सहित दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल अंचल एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि। गतकाली राज्यर विभिन्न अंचल में वर्षा होइथिया बेले आसंता 24 घंटा मध्य मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, गंजाम एवं गजपति जिला को प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी होइछि। बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जयसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, सम्बलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, सुवर्णपुर, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, नवरंगपुर, रायगड़ा, कोरापुट एवं मालकानगिरी जिला को वज्रपात सहित वर्षा नहीं सतर्क सूचना दि जाइछि। परवर्ती खबर। माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड द्वारा परिचालित स्वतंत्र ओडिशा शिक्षक योग्यता परीक्षा ओटीईटी आसंता 27 तारिख में अनुष्ठित हेबो। ए नहीं बोर्ड पक्षरु शनिवार विज्ञप्ति प्रकाश पाइछि। उक्त दिन 2टी सिटिंग रे परीक्षा हेबो। प्रथम सिटिंग पूर्वाह्न 9टा रु 11:30 पर्यंत पेपर 1 परीक्षा एवं अपराह्न 2टा रु 4टा जाए पेपर 2 परीक्षा अनुष्ठित हेबो। परीक्षार्थी मानक एडमिट कार्ड आसंता 17 तारिख रु बोर्ड वेबसाइट www.bseodisha.ac.in रे उपलब्ध हेबो। मात्र परीक्षा केन्द्र गुड़िक अपरिवर्तित रही। स्थगित थिबा गत जुलाई 19 तारिख ओटीईटी निमंते निर्धारण होइथिबा तालिका अनुसार परीक्षार्थी माने निज परीक्षा केन्द्र रे परीक्षा देबे बोली बोर्ड पक्षरु सूचना दिया जायछि। परवर्ती खबर। अमेरिकार मिनेसोटार ट्विन सिटीज अंचल विमानबंदर निकटर एक हेलिकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त होइछि। दुर्घटना परे हेलिकॉप्टर निया लागिथिबा जोगु समस्त लोक प्राण हराइछन्ति। दुर्घटनाग्रस्त हेलिकॉप्टरटी रॉबिन्सन R66 भावरे चिन्हट होइछि। एयरलेक विमानबंदरर पश्चिम रे हेलिकॉप्टरटी दुर्घटनाग्रस्त होइछि। रिपोर्ट अनुसार घटनास्थल में हेलिकॉप्टरटी संपूर्ण जली जाइथिबार देखिछन्ति जरूरीकालीन कर्मचारी। दुर्घटनारू कौनसी यात्री बंची पारि नाहंती। पुलिस एवं अग्निशम बाहिनी दल तुरंत घटनास्थल में पहुंची उद्धार कार्य आरंभ करिसंती। अधिकारी माने हेलिकॉप्टर दुर्घटनार कारण खोजुछन्ति। हेलिकॉप्टर रे केते लोक थिले ताहा ए पर्यंत स्पष्ट होई नाही। परवर्ती खबर। सुंदरगढ़ जिला संलग्न झारखंडर गोइलकेरा थाना अंचलर आराहासा पंचायत रे रोलो गाँव रे अवस्थित बुर्जावा पहाड़ निकटरे रविवार सकाळे पुलिस एवं सीपीआई माओवादी मध्य गुली विनिमय जारी रही। एनकाउंटर रे जड़े माओवादी मृत्यु घटी। गोटिए SLR जबत होइथिबा जणा पड़िछि। निहत माओवादी हेउछन्ति जोनाल कमांडर अमित हांसदा ओरफ उपताना। तांको उपरे 10 लाख टंकार पुरस्कार घोषणा करा जाइथिला। परवर्ती खबर। एमिति भी आसे मृत्यु। रातिरे शोइथिले कामुड़ी देला विषाक्त साप। चलीगला महिला सरपंच जीवन। रायगड़ा ब्लॉक कुली पंचायत महिला सरपंच विलंबित रातिरे मृत्यु होइछि। मृतक हेले मांगी काड्राक। रातिरे शोइथिया बेले केउ विषाक्त साप कामुड़ी थिला। संगे संगे तांकू रायगड़ा जिला डाक्तरखाना रे भर्ती करा जाइथिला।
हेले डाक्तर सरपंचଙ୍କୁ मृत घोषणा କରିଥିଲେ। सरपंचଙ୍କ मृत्युକୁ ନେଇ ଅଞ୍ଚଳରେ ଶୋକାକୁଳ ପରିବେଶ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଥମିବାର ନାଁ ନେଉନି ରୁଷିଆ ୟୁକ୍ରେନ୍ ଯୁଦ୍ଧ। ୟୁକ୍ରେନ୍ର ରାଜଧାନୀ କିଭ୍ରେ ରୁଷର ବଡ଼ ଧରଣର ଆକ୍ରମଣ। ପ୍ରଥମ ଥର ଲାଗି କ୍ୟାବିନେଟ୍ କୋଠା ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ କରାଯାଇଥିବା କୁହାଯାଉଛି। ଏନେଇ ୟୁକ୍ରେନ୍ ସାମରିକ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ସେପଟେ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷଦର୍ଶୀମାନେ ମଧ୍ୟ କ୍ୟାବିନେଟ୍ ବିଲ୍ଡିଂରୁ ଧୂଆଁ ବାହାରୁଥିବା ନେଇ କହିଛନ୍ତି। ୟୁକ୍ରେନ୍ର ଅଧିକାରୀମାନେ କହିଛନ୍ତି କି ରାତି ଅଧରେ ରୁଷିଆ ପକ୍ଷରୁ ଆକ୍ରମଣ କରାଯାଇଛି, ଯେଉଁଥିରେ ଜଣେ ଶିଶୁଙ୍କ ସହ 3 ଜଣଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି। ଏହା ସହ 18 ଜଣ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ସରକାରୀ ମୁଖ୍ୟାଳୟ ସାଙ୍ଗକୁ କିଭ୍ର ଅନେକ କୋଠାରେ ନିଆଁ ଲାଗିଛି। ପ୍ରଥମେ ଡ୍ରୋନ୍ ଏବଂ କ୍ଷେପଣାସ୍ତ୍ର ମଧ୍ୟ ମାଡ଼ କରାଯାଇଥିବା ଦାବି କରାଯାଇଛି। ତେବେ କୁହାଯାଉଛି କି 805 ଡ୍ରୋନ୍ ଏବଂ 13ଟି କ୍ଷେପଣାସ୍ତ୍ର ମାଡ଼ କରାଯାଇଛି। ତେବେ ଆବାସିକ କୋଠାଗୁଡ଼ିକ ଏଥିରେ ବ୍ୟାପକ କ୍ଷତି ହୋଇଥିବା ସୂଚନା ମିଳିଛି।